हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। ਇਹ ਜੀ ਹੈ ਅਦਰਕ, ਉਹਦੀ ਅਸੀਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਰੈਸਪੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਸੀ ਜੀ ਚੀਨੀ ਤੇ ਨਿੰਬੂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾ ਲਵਾਂ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੀ। ਚੱਲ ਹਾਂਜੀ, अस्सलाम वालेकुम। ਅਸੀਂ बना रहे हैं रेसिपी। आइए कोई चीज़ से अदरक का चंगे ने साफ़ करना, साफ़ करके छेल के ये बनाने रेसिपी है नींबू है। खांसी नज़ला जुकाम ठंड आती पई है, बच्चों वास्ते वड्डियां वास्ते ये सारे वास्ते बड़ा अच्छा है नुस्खा। तो घर बना के बंदा रख ले तो बड़े बेहतरीन है। 2-3 पत्ते में पावांगे पुदीने दे, छोटी इलाची पावांगे तो चीनी पावांगे तो नींबू तो अदरक पावांगे। और तुम दसना हाँ जी, जो मैं दिखाया अगर तो निक्का जिहा पीस अदरक का इनू असी ग्रेड करना पाया इत्थे विच रख के इत्थे ग्रेड करके थोड़ी जी थोड़ा जिहा पानी पा के जमुड़ थोड़ी जी बन जाए हैं तो पेस्ट बन जाए। ये थोड़ी जी 4 बूटियां जड़ियां नहीं पुदीने दियां 4 बूटियां ये 4 बूटियां पानी किस तू ये नज़ला जुकाम सर्दी अगू आ रही है बच्चों वास्ते हैं मसला फायदेमंद ही है। तो ये असी पावांगे चीनी पावांगे, नींबू पावांगे, 3 इलाचियां पावांगे जो जैका इलाची का भी आवे हैं। चलो जी तुसी कर लो। चीनी में पा रहे हैं थोड़ा जिहा पिछा है 2 तो 3 ये चीनी हो गई तो थोड़ा जिहा पिछा पानी, थोड़ा जिहा मामूली जिहा ठीक नाल असीं खोल दिसां चुल्हा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ते उत्ते पा दिसां ये अदरक जिहड़ा अदरक से बनाया है ना ते थोड़ा जिहा विच पानी पा लो जी। एक हो गया ठीक है। 3-4 इलाचियां इस वास्ते फिर जायका ही मज़ेदार से बड़े निके खावन का स्वाद आसी पुदीना इलाची छोटी ते अदरक मौसम की तब्दीली है तो मैंने आपने खा के लेती वेट भी चख दे मेरा आप खा के हैं उनको मारना हम भी देने पाया आंदे पन हलाई रखना है क्योंकि मज़े की शह पैने चीनी जी है वो सही होवे, इलाचियां भी सही जायका आवे, छोटे खावन बड़े खावन वो मसला नहीं है। अल्लाह करे सी बच्चे बच जाते गला खराब हो जाता है, खांसी जुकाम नज़ला फ्लू आ जाता है। ये फायदे बड़े हैं। घर पई हो बच्चे ने पा दी व्डे खा लो पाया निचोड़ लिया। चीनी तोड़ रहे हैं चीनी पाई है अदरक पाई है बढ़िया। बच्चे तो बड़े तो दवाई पी लेंगे ना सीरत सूरत, बच्चे नहीं पीने सीरत सूरत इस वास्ते बच्चों को फायदेमंद है। जैका वो जो हर शायद आ गया उस थोड़ा जैका लाचियां काट लेने हैं। लाइक करना तो सब्सक्राइब करना तो लाइक करना तो बटन दबाना बटन कितने दबाना घंटी वाला उसमें क्या होता है लाइक मैं हम समझ कोई पता नहीं लगता ठीक है। अच्छा लाइक करना है और सब्सक्राइब करना कितना तो करना शेयर कर सब्सक्राइब सारिया चीज़ें अल्लाह की कुदरत है। फर्क दिल करे तो बंदा गोड़े च बना सकता है लेकिन मैं चीनी च बनाई है। दिल करे तो गोड़े च बनाओ, दिल करे तो चीनी च बनाओ, लेकिन ए चीज़ां जरूरी जी पावनियां हैं।
नहीं याद करा सही से कौन सा हलाई रखना है, हलाई रखना, हलाई रखना, हलाई रखना। तो बुलबुले ना उसले मतलब करीब बनाना लिया है जल्दी बड़े बड़े बुलबुले बनना वैसे तो थोड़ी जी कटोरी पानी रह के तो पता लग वैसे तले क्रेस ना तो पता लग वैसे भाई बन गई है ताज नहीं ठंड जाए तो मुड़ नहीं बनती जो चिप्स हो जाए तो मुड़ बनती पई उस हाँ छोटे छोटे बुलबुले के बनने लगे हैं बड़े बड़े बुलबुले बनने लगे बड़े नहीं बड़े प्याज कच्ची है पक्की तो जम जासी हाँ जी इतने रखो जल्दी जल्दी गरम गरम भाई ये चूल्हा में गोलियाँ गोलियाँ बने ठीक है शुक्रिया जी यही करते अपने बच्चों वास्ते ਤੇ ਰੈਕ ਬੜਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਚੱਖੀਏ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਮਫੀਦ ਹੈ ਵੱਡਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਵੱਡੇ ਸਿਰਫ ਸੁਰਫ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਦਦ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਟਾਫੀ ਨੇ ਖਾ ਲਓ ਮਦਦ ਦੇ ਲਪੇਟ ਕੇ एक में चाहो इस तरह लपेटो बच्चियां ना खल्ला जी ए टाफी आ गई टाफी खाओ टाफी खाओ टाफी खाओ बच्चे टाफी के बहाने बच्चे खा ले हैं अपनी घमाग सारी खत्म नजला जुकाम मौसम की तब्दीलियाँ सारियाँ खत्म हैं ठीक है